झारखंड के 21 जिलों में 15 से 17 मार्च तक बारिश और वज्रपात का येलो अलर्ट है। मौसम विभाग ने देवघर, जामताड़ा, दुमका, पाकुड़, गोड्डा और साहिबगंज, रांची, लोहरदगा, हजारीबाग, गुमला, सिमडेगा, खूंटी, सरायकेला खरसावां, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, रामगढ़, बोकारो, धनबाद, गिरिडीह और कोडरमा में बारिश, मेघ गर्जन और वज्रपात की चेतावनी दी है। इस दौरान 40 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से हवा चलेगी। मौसम विभाग ने बताया कि रांची समेत आसपास के कई जिलों में अपेक्षाकृत आसमान साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। अधिकांश जिलों में अधिकतम पारा चढ़ेगा। मेदिनीनगर में अधिकतम तापमान सर्वाधिक 36.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने आंधी और बारिश के दौरान घर में रहने की सलाह दी है।